रात का समय, गांव के बीच में एक पुराना टूटा-फूटा घर। घर के अंदर से अंधेरा और टूटी खिड़कियों के बीच से धुंध निकलती हुई। भूत या रोने की हल्की आवाज़, महिला जैसी। कैमरा खिड़की के पास आकर रुकता है, पर्दा हिलता है। गांव वाले बाहर खड़े हैं, 4-5 लोग हाथ में लालटेन लिए हुए। उनके चेहरे डरे हुए, आपस में धीमी आवाज़ में बातें करते हुए। फिर से वही आवाज़ आ रही है। लगता है आज कुछ होने वाला है। भूतिया रोने की आवाज़ अचानक तेज हो जाती है। गांव वाले डरकर पीछे हटते हैं। एक औरत लालटेन गिरा देती है। घर के दरवाजे अपने आप खुलते हैं। हल्की सफ़ेद परछाई बाहर आती है। गांव वाले भागने लगते हैं। धुंध सब तरफ फैल जाती है।